अस्सलाम वालेकुम। बच्चों को ठंड लग गई है, उन्हें नज़ला जुकाम जान नहीं छोड़ रहा, बार बार बच्चा बीमार हो रहा है। और जो आज बताने जा रही हूँ ये तो बिल्कुल जादुई फार्मूला है। आप अपनी वालदा से, अपनी दादी जान से पूछ सकती हैं। हम जब बचपन में छोटे हुआ करते थे बच्चों की तरह, तो उस टाइम वो हमें क्या दिया करती थी, कोई एंटीबायोटिक्स नहीं देती थी। वो हमें इस तरह के देसी टोटके यूज़ करती थी, जिससे बहुत ज़्यादा उन्हें फ़र्क पड़ता था। जिससे बच्चे की कॉन्स्टिपेशन का मसला है वो भी ठीक होगा, बच्चे को ठंड लग गई है वो भी ठीक हो जाएगा, बच्चे को अगर नींद नहीं सही से आती वो पुरसकून नींद सोएगा। करना क्या है, आपने सिंपल आपने 2 चम्मच सूजी के लेने हैं। उसे आपने पहले ड्राई रोस्ट करना है, अच्छा सा उसका कलर गोल्डन हो जाएगा तो उसमें आपने थोड़ी सी जो है देसी घी शामिल करना है। साथ ही 1 गिलास पानी डाल के उसमें 1 इलायची डालनी है और उसे बहुत अच्छे से गाढ़ा हो जाए तो अपने बच्चे को पिला दें। फीडर में डाल के पिलाएं या आप स्पून की मदद से इसे पिला दें, बहुत ज़्यादा फ़र्क महसूस होगा आप।